आज़ादी की 75वीं वर्षगांठ पर समस्त राष्ट्र आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। इसी मौके पर पश्चिम रेलवे के रतलाम मंडल में स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत 16 सितंबर से 30 सितंबर तक स्वच्छता पखवाड़ा आयोजित किया जा रहा है। स्वच्छता पखवाड़े के अंतर्गत आज रतलाम मंडल के इंदौर स्टेशन पर एरिया मैनेजर वीरेंद्र मकवाना ने रेल कर्मियों को स्वच्छता शपथ दिलाई। इसके बाद मंडल की पर्यावरण एवं हाउसकीपिंग प्रबंधन विंग के स्टाफ व सफाई कर्मियों द्वारा यात्रियों को स्वच्छता का संदेश देने के लिए रैली भी निकाली गई।